जय श्री राम भक्तों, मैं अजय महाराज। आज का विषय है अनजानी आवाज आपका नाम बार बार पुकारे तो हो जाए सावधान। आज का ये विषय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण एवं लाभदायक सिद्ध होगा। देखिए, बहुत सारे भक्तों को ये शिकायत पाई जाती है या उनके जीवन में ऐसा कई बार घटित होता है कि वो अपने घरों में हैं, अपने शयन कक्ष में हैं और किवाड़ फाटक इत्यादि बंद हैं, परंतु उसके बाद एक अनजानी आवाज उनका नाम बार बार पुकार रही है, जो उनके कानों में उनको स्पष्ट सुनाई दे रही है। ये एक अत्यंत घातक तांत्रिक प्रयोग होता है। मेरा आपसे अनुरोध है, कृपया इस वीडियो को ध्यान से देखें व सुने एवं लाभ उठाएं। अगर आप के साथ जीवन में कभी भी ऐसा हो कि आप अपने घर में हैं, बैठे हैं, सो रहे हैं, जाग रहे हैं, लेकिन कोई अनजानी आवाज आपका नाम बार बार पुकारे, तो आप सतर्क हो जाएं, क्योंकि किसी दुश्मन ने, किसी तांत्रिक, सिद्ध तांत्रिक के माध्यम से आपको जान से मारने के लिए मूठ भेजी है या जान से मारने का तांत्रिक प्रयोग कराया है। इस प्रकार के प्रयोग में जो नकारात्मक शक्ति आती है, वो आपका नाम बार बार पुकारती है, जिससे कि आप उसका जवाब दें, परंतु आप सावधान हो जाएं। आपको किसी भी परिस्थिति में उस आवाज के साथ आपको शांत रहना है, जवाब नहीं देना है, उसका उत्तर नहीं देना है। अगर आप शांत रहते हैं और वो 3-4 बार आवाज देगी और आप शांत रहते हैं, तो वो नकारात्मक ऊर्जा, नकारात्मक शक्ति आपके पास से, आपके घर से वापस चली जाएगी और आप काफी हद तक सुरक्षित बच जाएंगे। आपको, अगर आपके साथ ऐसा कभी हो, तो इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि कम से कम जो 4 आवाज शुरू की दी जाए, उसमें आपको कोई आंसर, कोई जवाब नहीं देना है। आपको शांत ही रहना है। अगर आप शांत रहते हैं और कोई जवाब नहीं देते हैं, तो वो प्रयोग वापस चला जाता है। ये प्रयोग अत्यंत घातक होता है, आपको गंभीर बीमारी दे सकता है, आपको जान से भी मार सकता है। तो मेरा आपसे अनुरोध है, कृपया आप ऐसी किसी अनजान आवाज का उत्तर ना दें और शांत रहें, जिससे कि आपकी संपूर्ण रक्षा हो सके। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप हमें कमेंट के द्वारा अवश्य बताएं और अपने इस प्रिय चैनल एडवेंचर्स ऑफ कॉस्मिक एनर्जीज को शेयर करें, लाइक करें, और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करें और आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए ऑल बेल आइकन के बटन को अवश्य दबाएं। जय श्री राम।